अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हो मेडिकल नॉलेज और आज की वीडियो में हम बात करेंगे खांसी के अक़साम और उनके इलाज पर। क्या आपको पता है खांसी कई तरह की होती है और हर खांसी के लिए एक ही सिरप का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो आज हम जानेंगे कि किस किस्म की खांसी के लिए कौन-सा सिरप बेहतरीन है। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको ये मालूमात मिस ना करें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर पर हमारे पास है बेबीनोल सिरप, बच्चों के अंदर इस्तेमाल करने वाला सिरप। बेबीनोल सिरप ड्राई खांसी के लिए, खुश्क खांसी के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, एलर्जिक खांसी के लिए हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 चम्मच सुबह, 1 शाम हम पिला सकते हैं बच्चों को। इसके अंदर 2 कंपोनेंट शामिल है। पहले नंबर पे सीपीएम है, जो एंटी एलर्जिक का काम करता है, गले के अंदर सूजश, खराश वगैरह के लिए जिसकी वजह से हमें खांसी हो रही होती है, तो इसके अंदर सीपीएम शामिल है। और दूसरे नंबर पे इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्पन शामिल है जो कफ सप्रेशन का काम करता है। तो बेबीनोल खुश्क खांसी के लिए बच्चों बच्चों के अंदर बहुत बेहतरीन शरबत है, 1 चम्मच सुबह, 1 शाम। दूसरे नंबर पे बात करें बच्चों के अंदर बलगमी खांसी के लिए म्यूकस वाले खांसी के लिए तो हमारे पास जो है ना ब्रिटेनाइल है हमारे पास। ब्रिटेनाइल के अंदर टर्बुटालिन है जो अस्थमा वाली खांसी के लिए क्रोनिक ब्रोंकाइटिस वगैरह में काम करता है। ब्रोंकाइटिस जो हवा की नाली के अंदर जो सूजश हो जाती है, बलगम जमा हो जाता है, उसको कहा जाता है। तो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस या एक्यूट ब्रोंकाइटिस ये 2 अलग-अलग चीज़ें हैं, लेकिन हम बात करते हैं ब्रोंकाइटिस के ऊपर। तो ब्रेटनाइल जो है वो ब्रोंकाइटिस में काम करता है, अस्थमा में रिलीफ़ देता है। अगर आपके बच्चे के सीने में बलगम जमा हुआ हुआ है, सीटियों की आवाज़ें आ रही है, सीना जाम है, तो फिर आपको ब्रिटनिल का इस्तेमाल करना चाहिए। 1 चम्मच सुबह, 1 शाम या दिन में 3 टाइम भी आप पिला सकते हो। इसके अलावा तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है हाइड्रोलिन सिरप जो बलगमी खांसी के लिए बहुत बेहतरीन है। हाइड्रोलिन के अंदर डायपनहाइड्रामाइन है। इसके अलावा जो एंटी एलर्जिक का काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर अमाइनोपाइलीन है जो ब्रोनकोडिलेटर का काम करता है। साँस की नाली को खोलने का काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर मेंथोल है जो फ़ौरन रिलीफ़ देता है आपको एलर्जी से और अमोनियम क्लोराइड इसके अंदर है जो बलगम को पिघलाने का काम करता है। तो हाइड्रोलिन सिरप बलगमी खांसी के लिए बहुत बेहतरीन शरबत है। अच्छा इसी फ़ॉर्मूलेशन के अंदर एक और शरबत आता है कोसोम ई जो मार्टन डाव बनाती है वो भी सेम काम करती है बलगमी खांसी के लिए। अगर आपको बलगम है आपके सीने में, आपको साँस की नाली में बलगम है तो आपको ये शरबत इस्तेमाल करने चाहिए। 2 चम्मच सुबह, 2 शाम बड़े इस्तेमाल कर सकते हैं, हाइड्रोलिन भी और कोसोम ई भी। इसके अलावा हमारे पास चौथे नंबर पर है एसिफाइल 125 जिसको अक्सर लोग एसिफाइल 125 कहते हैं, कोई एसिफाइल वेट कफ कहते हैं, कोई एसिफाइल रेस्पिरेटरी कहते हैं, कोई इसको एसिफाइल ग्रीन कहते हैं क्योंकि ग्रीन इसका कलर है, 125 इसके नाम से इसके ऊपर मेंशन है और एसिफाइल रेस्पिरेटरी के अंदर काम करता है क्योंकि हमें साँस की नाली में नज़ला ज़ुकाम की वजह से जो है ना वो या रेशे वाली खाँसी होती है, गीली खाँसी होती है तो उस वजह से इसको वेट क कफ कहा जाता है। अच्छा एसिफाइल 125 2 चम्मच सुबह 2 शाम बड़े ले सकते हैं, बच्चों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आधी चम्मच सुबह, आधी शाम या अगर 6 साल से ऊपर का बच्चा है तो 1 चम्मच सुबह, 1 शाम। इसके अंदर एसिफाइलिन शामिल है जो ब्रोंकाइटिस का काम करता है, हवा की नाली के अंदर अगर रेशा है, बलगम है तो उसको निकालने का काम करता है और हवा की नाली के अंदर सूजश वगैरह है तो उसको ख़त्म करता है। 5वें नंबर पर हमारे पास आता है एसिफाइल कफ। एसिफाइल कफ वही एसिफाइल है लेकिन उसका जो दूसरा वर्ज़न है ब्राउन कलर के अंदर कलेजी कलर के अंदर आता है। ये खुश्क खाँसी के लिए, एलर्जिक खाँसी के लिए ये ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जब सीज़न चेंज होता है, मौसम तब चेंज होता है तो उस वक़्त हमें जो खाँसी लग रही होती है एलर्जी की वज़ह से मौसम की तब्दीली की वज़ह से तो उसके लिए नज़ला ज़ुकाम खाँसी की वज़ह से जो हमें लग रही होती है खाँसी तो उसके लिए बेहतरीन सिरप है। एसिफाइल कफ के अंदर शामिल है डायपेनहाइड्रामाइन जो एक एंटी एलर्जिक का काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर शामिल है पिप्राज़ीन। एसिफाइल पिप्राज़ीन जो है ना वो ब्रोनकोडिलेटर का काम करता है, साँस की नाली को खोलता है। जब हमारी साँस की नाली तंग होती है तो फिर उसके अंदर जो है ना वो एलर्जी की वज़ह से हमें साँस लेने में दुश्वारी हो रही होती है। तो ये क्या करता है कि साँस की नाली को खोलता है, ब्रोनकोडिलेटर का काम करता है एसिफाइलिन पिप्राज़ीन। तो अगर हमारी जो है ना खाँसी के साथ नज़ला ज़ुकाम है, छींकें आ रही है, आँखों से पानी आ रहा है, आँखों में ख़ारिश है, तो उस टाइम पे हमें एसिफाइल कप लेना चाहिए। बड़े 2 चम्मच सुबह, 2 शाम ले सकते हैं। 6 साल से छोटे बच्चों को आधे चम्मच सुबह, आधे शाम दे सकते हो और 6 साल से बड़े बच्चों को 1 चम्मच सुबह, 1 शाम दे सकते हो। इसके अलावा हमारे पास छठे नंबर पर कोसोम सादा है, कोसोम ई की हमने बात की थी जो बलगमी खाँसी के लिए थी।
कोसोम सादा जो है खुश्क खांसी के लिए बेहतरीन शरबत है, जिसके अंदर सीपीएम शामिल है जो एंटी एलर्जिक का काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर डोक्सोमेथोर्पन शामिल है जो कफ सप्रेसर है। अ, और इसके अलावा इसके अंदर सेडोएपेड्रीन शामिल है। सेडोएपेड्रीन जो ना वो नोज़ल कंजेशन के अंदर नाक बंद होने की सूरत में बहुत अच्छा काम करता है। नाक हमारी बंद होती है, नज़ला जाम होता है या साइनस का मसला होता है, तो साइनस में रिलीफ़ देता है, नोज़ल कंजेशन के अंदर रिलीफ़ देता है। अगर आपको खुश्क खांसी है, आपकी नाक बंद है, आपको साइनस का मसला है, तो कोसम सिरप आपके लिए बेहतरीन सिरप है। 2 चम्मच सुबह, 2 शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों के अंदर 1 चम्मच सुबह, 1 शाम दे सकते हो आप। 6 साल से बड़े बच्चों की बात करें, 6 साल से छोटों में नहीं। अच्छा, इसके बाद हमारे पास 7वें नंबर पर एक सिरप है फ़लमनोल, जो बलगमी खांसी के लिए बहुत मुफ़ीद है। फ़लमनोल के अंदर सीपीएम है जो एंटी एलर्जिक है। इसके अलावा इसके अंदर एपेड्रीन शामिल है, जो आपको साइनस से रिलीफ़ देता है, नज़र कंजेशन से रिलीफ़ देता है, सोज़श वगैरह को कम करता है। इसके अलावा इसके अंदर पोटेशियम साल्ट शामिल है, जो बलगम को पतला करने का काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर मेंथोल शामिल है, जो फ़ौरन रिलीफ़ देता है एलर्जिक कंडीशन के अंदर। इसके अलावा इसके अंदर अमोनियम क्लोराइड शामिल है, जिसका काम वही बलगम पिघलाने का है। इसके अलावा इसके अंदर पोटेशियम बाइकार्बोनेट शामिल है, जो एंटासिड का काम करता है। इसके अंदर 2-3 और भी जो ना वो फ़ॉर्मूलेशन है, केमिकल डले हुए हैं, लेकिन उसका काम भी वही सेम ही है। तो पल्मोनॉल जो ना वो बलगमी खांसी के लिए बेहतरीन शरबत है। 6 साल से बड़े बच्चों में 1 चम्मच सुबह 1 शाम दे सकते हो, और बड़ों के लिए जो ना वो 18 साल से ऊपर अफ़राद के लिए 2 चम्मच सुबह 2 शाम हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो खांसी के हवाले से और इसके सिरप्स के हवाले से। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर आप इस तरह की मज़ीद वीडियो देखना चाहते हो तो फिर चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और कमेंट सेक्शन में अपने राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा प्रेग्नेंट औरत, छोटे बच्चे, कार्डियक पेशेंट, शुगर के मरीज़, वो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक दवाई इस्तेमाल करें।